Those who seek my help. Ladies and gentlemen, the doctors from the class of 2020. हैरान मत होइए, ये आइटम सॉन्ग करने वाली और डॉक्टरी की हिपोक्रेटिक शपथ लेने वाली लड़की एक ही है। साउथ सेंसेशन श्री लीला अब ऑफिशियली MBBS डॉक्टर बन चुकी हैं। श्री लीला ने मुंबई के DY पाटिल यूनिवर्सिटी से अपनी मेडिकल पढ़ाई की है। 10 फरवरी को हुए ग्रेजुएशन समारोह में श्री लीला ने MBBS की डिग्री हासिल की। श्री लीला ने 6 साल तक न सिर्फ फिल्मों में एक्टिंग की बल्कि अपनी मेडिकल की पढ़ाई पर भी पूरा ध्यान दिया। पुष्पा 2 द रूल के गाने किसिक पर आइटम सॉन्ग से धमाल मचा चुकी श्री लीला जल्दी ही बॉलीवुड में भी आगाज करने जा रही हैं। कार्तिक आर्यन के साथ श्री लीला फिल्म आशिकी 3 में नजर आएंगी। पगर राइज में सामंथा रुद्र प्रभु ने ऊ अंटावा आइटम सॉन्ग पर डांस किया, साउथ का बैरियर तोड़ पूरे भारत में तहलका मचा दिया। लेकिन 6 दिसंबर 2024 को रिलीज पर द रूल 2 में सामंथा की जगह साउथ की नई सेंसेशन श्री लीला पुष्पा के सीक्वल में आइटम डांस करती नजर आई। देश ड्रामा इस स्टोरी में आपको श्री लीला से जुड़ी हर छोटी बड़ी बात बताने जा रहा है। लेकिन उससे पहले आपसे अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन का घंटी वाला बटन जरूर दबा दें, जिससे हमारे सारे नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। अब बात साउथ की नई सेंसेशन श्री लीला की। ये दुर्लभ ही है कि एक लड़की डॉक्टर बनने के लिए MBBS की पढ़ाई कर रही हो, साथ ही वो साउथ की टॉप फिल्म स्टार्स में भी शुमार होने लगे। श्री लीला ने ऐसा ही करिश्मा कर दिखाया है। 14 जुलाई 2001 को अमेरिका के डेट्रॉइट शहर में जन्मी श्री लीला की मां स्वर्णलता गायनेकोलॉजिस्ट हैं और अब बंगलौर में ही प्रैक्टिस करती हैं। सिंगल मदर चाइल्ड के तौर पर स्वर्णलता ने श्री लीला की परवरिश की। स्वर्णलता का बिजनेसमैन पति S शुभाकर रेड्डी से श्री लीला के जन्म से पहले ही सेपरेशन हो गया था। श्री लीला ने 3 साल की उम्र से ही भरतनाट्यम सीखना शुरू कर दिया। 8 साल की उम्र में श्री लीला ने स्टेज पर पहली बार परफॉर्मेंस दी। डॉक्टर माँ की बेटी श्री लीला पढ़ाई में तेज थी, इसलिए MBBS में दाखिला मिल गया। श्री लीला जब प्री यूनिवर्सिटी के फर्स्ट ईयर में ही थी, तभी उन्हें मॉडलिंग के असाइनमेंट मिलने शुरू हो गए। 2017 में उन्हें तेलुगु हॉरर फिल्म चित्रांगदा में छोटा सा रोल करने का मौका मिला। 2017 में श्री लीला को बड़ा ब्रेक तब मिला जब कन्नड़ डायरेक्टर AP अर्जुन ने इंस्टाग्राम पर उनकी फोटो देखी। अर्जुन ने श्री लीला को कन्नड़ फिल्म किस के लिए आर्किटेक्ट नंदिनी के रोल में हीरो विराट के साथ साइन कर लिया। 2019 में किस रिलीज हुई तो बड़ी हिट साबित हुई। फैंस ने फिल्म के साथ साथ न्यू कमर श्री लीला को भी हाथों हाथ लिया। 1 महीने बाद ही भारतीय रिलीज हुई, जिसमें श्री लीला ने श्री मुरली के अपोजिट राजस्थान में टूरिस्ट राधा का रोल निभाया। तेलुगु फिल्मों में श्री लीला का आगाज 2021 में रिलीज पेल्ली सांडाडी से हुआ। 2022 में रिलीज फिल्म धमाका के लिए श्री लीला को साउथ फिल्म इंडस्ट्री एसोसिएशन की ओर से बेस्ट तेलुगु एक्ट्रेस की ट्रॉफी से नवाजा गया। श्री लीला की अन्य फिल्मों में 2022 में रिलीज ट्रू लव, 2023 में रिलीज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैन, भगवंत केसरी और गुंटूर कर्मा के नाम गिनाए जा सकते हैं। गुंटूर कर्मा में श्री लीला टॉप स्टार महेश बाबू के साथ चिकनी चमेली स्टाइल में डांस करती नजर आई। श्री लीला जल्दी ही तेलुगु फिल्म उस्ताद भगत सिंह में आंध्र प्रदेश के डिप्टी CM पवन कल्याण और आशुतोष राणा के साथ रोल करती दिखेंगी। श्री लीला का मानवीय चेहरा 2022 में नजर आया, जब उन्होंने 21 साल की उम्र में ही अनाथालय जाकर 2 डिफरेंटली एबल बच्चों गुरु और शोभिता को गोद लिया। उसी साल रिलीज फिल्म टू लव में श्री लीला ने यंग मदर के किरदार को निभाया था। ऑर्थोडॉक्स फैमिली से आने वाली श्री लीला डॉग लवर के तौर पर भी मशहूर हैं। देश ड्रामा के लिए खुशदीप सहगल की रिपोर्ट।
आपको ये वीडियो कैसा लगा या अगर आपके दिमाग में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। आपने देशनामा को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन के लिए घंटी वाला बटन दबा ही दिया होगा। फिर मुलाकात होगी आपसे, तब तक के लिए नमस्कार।